वेलकम टू क्लास 4 स्टूडेंट्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ आपकी इंग्लिश की बुक का पेज नंबर 11। देखिए, इसमें सबसे पहली एक्सरसाइज है फर्स्ट, लिसन टू द साउंड्स अराउंड यू व्हेन यू आर ऑन योर वे टू स्कूल। डिस्कस विद योर फ्रेंड्स द साउंड्स दैट यू हियर, लिस्ट देम हियर। यहाँ पे आपको दो ब्लॉक्स दिए गए हैं, साउंड्स यू हियर और साउंड्स योर फ्रेंड हियर। देखिए, इसमें कहा गया है कि आप जब अपने घर से स्कूल जा रहे हो तो आप रास्ते में जितने भी साउंड सुनते हो वो आपको इधर लिखना है। आप जो साउंड सुनते हो वो आपको इस ब्लॉक में लिखना है। जो आपके फ्रेंड साउंड सुनते हो उन्हें इस ब्लॉक में लिखना है। चलिए अब हम लोग करते हैं। आप कौन कौन से साउंड सुनते होंगे? स्कूल बस, तो इधर बस लिख दीजिए। आप वैन के साउंड सुनते होंगे, वैन, तो इधर वैन लिख दीजिए। आप जीप का साउंड सुनते होंगे तो जीप लिख दीजिए। आप इधर बर्ड का साउंड सुनते होंगे तो बर्ड लिख दीजिए। अब ऐसे आपको पूरे में फिल करना है। इधर भी जो साउंड योर फ्रेंड हियर, तो इधर में आपको अपने दोस्त से पूछ के कि तुम जब घर से स्कूल आते हो तो तुम क्या साउंड सुनते हो, तो आप वही अपने फ्रेंड से पूछिएगा और यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब चलिए हम लोग इसके दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन, इफ देयर इज नो क्लॉक इन द हाउस टू वेक यू इन द मॉर्निंग, हाउ विल यू वेक अप? विल यू कंटिन्यू टू स्लीप? अगर आपके घर में कोई भी क्लॉक नहीं है और आप मॉर्निंग में फिर कैसे उठेंगे? क्या आप पूरे दिन सोते रहेंगे? तो उसका आंसर देखिए ये है। If there is no clock in the house to wake you in the morning, I will wake up from my mother's call. I will not continue to sleep as I myself will have to go get ready for the school. देखिए, ये बता रहे हैं कि ये जो है इस अपनी जब उनकी मम्मी उनको बोलेंगी कि बेटा उठ जाओ तो वो उठ जाएंगे, क्योंकि उनको खुद वो सोते नहीं रहेंगे। क्योंकि उनको खुद स्कूल जाना है, स्कूल की उनको देर हो रही होगी, इसलिए जैसे उनकी मम्मी कहेंगी कि बेटा उठ जाओ वैसे वो उठ जाएंगे। दूसरा वाला क्वेश्चन देखते हैं। What are the different ways to knowing the time during the day? देखिए, दिन भर में कितने वेज होते हैं टाइम को देखने के। अगर क्लॉक नहीं है तो आप किन किन वेज से आप टाइम को जान सकते हैं? देखिए, इसका आंसर ये है। We can know the time from the sunshine, whether it is afternoon or evening. देखिए, ये कह रहे हैं कि ये जो टाइम कहाँ से समझ जाएंगे? सनशाइन से, कि आफ्टरनून हो रहा है कि इवनिंग हो रहा है। तो थैंक यू बच्चों, आपकी क्लास यहीं पे ओवर होती है।